तो डियर व्यूवर्स, आप देखें कि हमने इसके कनेक्शन कर लिए हैं। ये एक्सटेंशन बोर्ड हमारा रेडी है। अब हम इसके जो है ना कनेक्शन करेंगे, इसको चेक करेंगे फिर उसके देखें। अगर आप यहाँ से देखें, ये देखें सप्लाई नहीं आ रही, ऑन करते हैं, देखें सप्लाई आ रही है। अगर आप देखें ये फेस टेस्टर के साथ अगर हम चेक करें, देखें ये बिल्कुल सही है हमारे पास। ये देखें कनेक्शन आ रहा है। फिर हम इसमें चार्जर लगा के भी देखेंगे कि ये ऑपरेट हो रहा है या नहीं हो रहा है। देखें हमने चार्जर लगाया है और ये देखें, अगर आप देखें ये चार्ज भी हो रहा है। तो आई होप आज की वीडियो आपको समझ आएगी। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ दोबारा हाजिर होंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।